Let us practice few minutes how to get away from all dimensions of aversion and hatred, how to realize eternal unity with the ultimate element, power, knowledge, peace, bliss, immortality. When you feel hatred towards more and more, you must try to have this thought that this hatred towards is human form, is an special structure. It is designed to seek truth and to practice oneness with the truth. If we are having any other aim, it means we are guided by some sickness which is called ignorance. अगर इसके अलावा कोई और लक्ष्य हमारे दिमाग में आता है तो हम अविद्या से प्रभावित हैं, जिसको अज्ञानता कहते हैं। 2 अक्टूबर महात्मा गांधी के जन्मदिन की एक दिन पहले का समय है, 1 अक्टूबर। आइए हम लोग सत्य और अहिंसा की जयंती आज मनाएं। सत्य और अहिंसा की जयंती को ही महात्मा गांधी का जन्म दिवस मान लेना है। टुडे द 1st अक्टूबर, इट इज़ वन डे बिफोर ऑफ द 2nd अक्टूबर। 2nd अक्टूबर इज बर्थडे ऑफ महात्मा गांधी। लेट अस ट्राई टू सेलिब्रेट टुडे एट द डे ऑफ truth and non-violence, which should be our aim. अपने इस देश में शस्त्र की पूजा होती है, ये कहीं नहीं होता है। आप किसी देश में जाइए, वहाँ बंदूक की पूजा नहीं होती, तलवार की पूजा नहीं होती, चाकू की पूजा नहीं होती। अपने इस देश में शस्त्र की पूजा होती है। जब हम तलवार की पूजा करते हैं, बंदूक और भाले की, ये किसके लिए हम शस्त्र रखते हैं? आपस में मारने के लिए कि आप मुस्लिम हैं हम आपको सबक सिखाएंगे, आप क्रिश्चियन हैं हम आपको सबक सिखाएंगे? तो क्या एक भारत का फिर से विभाजन चाहते हैं? भारत वैसे ही सबक सिखाने की क्रिया में, जब से मनुस्मृति का पालन हुआ, जातिवाद शुरू हुआ, हम छोटे होते गए। बर्मा भूटान अलग हो गया, लंका अलग हो गया, नेपाल, तिब्बत, ये सब अलग हो गए। बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान सब यहाँ तक थे, सभी अलग हो गए। हम बैंकॉक थे, वहाँ तक थे हम। इसी मनुस्मृति को फॉलो करते करते, जातिवाद को अपनाते अपनाते हम अलग होते गए। हम और अलग होने की दिशा में ही जा रहे हैं। ऐसी बात बोली जाएगी कि आप मुसलमान हैं, आप क्रिश्चियन हैं, आपको इस देश में रहने का अधिकार नहीं है। और जब इतनी घृणा होगी, तो अगर यहाँ 20 करोड़ मुस्लिम हैं और अगर 5 करोड़ क्रिश्चियन हैं, तो अपना अलग स्टेट चाहेंगे, फिर अलग राज्य चाहेंगे। यही होता आया है। याद रखिए, शस्त्र पूजा आप अपने अपने रीति से इसको समझाइए कि नहीं होना चाहिए। शस्त्र पूजा हम किसके लिए करेंगे? चल हम क्षत्रिय हैं, हम शस्त्र पूजा करते हैं किसके लिए? क्या मुगल हैं हटाने के लिए? क्या अंग्रेजों को हटाने के लिए? जितने शस्त्र के पुजारी हैं वो जाएं बॉर्डर लाइन पर, जो भारत और चाइना का बॉर्डर है, वहाँ पूजा करें, वहीं रहें। और भारत की जो सीमा है उस सीमा पर रहें। इस राष्ट्र के अंदर शस्त्र पूजा हिंसा को बढ़ावा देना है, याद रखिएगा। व्हाट इज द इम्पॉर्टेंट पॉइंट?
our human form is meant to search consciousness of truth and non-violence. But in India, evil surprise, majority they worship weapons, sword, rifle, gun, pistol, they worship it. Why you are worshipping these killer tools? You are going to kill someone? Okay, I am Muslim. You want to kill me? I am Christian. You want to kill me? And this segregation, aversion, hatred, divided India in so many nations. We were up to Iran, Iraq. Afghanistan was in India. Pakistan, Bangladesh, Nepal, Tibet, all were in India. Bhutan, Burma, all were separated. What we want to say? Now, day is coming on 8 October. India will celebrate worship of weapons. Before it was celebrated only by a group of people who call it Kshatriya. Now everybody celebrate it. Then for whom you are keeping weapons? Why you want gun? Why you want rifle? Why you want pistol and sword? Whom you are going to kill? If I am going to terrorize you, if you are Muslim, I am Hindu, I am going to terrorize you. For that I am having sword and rifle and bomb and gun. A time will come, really, we Muslim will have great fear. Then we are 20,000 crore, 20 crores here in India. 20 crores means we want a separate province. Then we want division. We want to live. We do not want to live with the Hindus. Let us think there are many Christians in India. If they will have fear, that they will have just decide, I want one province separately. This is Christian province. This is Muslim province. This is Hindu province. What we want? After that, we want to be separate. We do not want to live with. Therefore, the name Hindustan is a curse. Name was Bharat. We don't accept Hindustan, Pakistan, Bangladesh. Before it was Bharat. We should celebrate. In our Indian constitution, there is no name of Hindustan. There is a name of Bharat. But a group of people want to say we want a Hindu nation. What you want? It means you want to segregate, you want to separate Muslim and Christians. These attitude divided nation into many. We were expanded up to Iran, Iraq. We were expanded up to Bangkok. We were expanded up to Tibet and Nepal, Lanka, and all nations were with us. Because of this hatred division, we decided to be away. Then when we start living away, then we want our separate nation. We will not allow this in this nation. We have only one race, we are children of God. We are not Hindu, we are not Muslim, we are not Christian. When the real Indian heritage was practiced by Buddha, they gave different name, Buddhism. We don't accept Hindustan, Pakistan, Bangladesh, we don't accept it. We accept our real name, which is called Bharat. Bharat means a nation where all people are one with their true knowledge. What is the true knowledge? That we are children of God. We have a huge potential inside, infinite potential inside. We have it. We can demonstrate it. We can do anything, but we want one thing, our eternal unity. अच्छी तरह से याद रखिएगा, हम लोग मौन बैठते हैं, बड़े कायर हैं. आप बोलिए, कुछ भी लिखिए यूनिटी के लिए, लेकिन जब लिखते समय किसी से घृणा मत करिए. जैसे कोई मरीज है, अगर डॉक्टर मरीज से घृणा करेगा, इलाज नहीं कर पाएगा. तो जितने अलगाववादी नहीं थे,
ये सब बीमार हैं, बिना उनसे घृणा किए इस संदेश को फैलाइए अपने मैसेज के द्वारा, अपने मित्रों के द्वारा बैठ के चर्चा करिए कि शस्त्र पूजा का हम विरोध करते हैं, ये नहीं होना चाहिए। हम किसके लिए हथियार रखेंगे, लाइसेंस हम चाहते हैं किसके लिए? अभी आपको शायद पता होगा, एक सुबोध सिंह इंस्पेक्टर थे, कहीं पर मुस्लिम फेस्टिवल हो रहा था, वहाँ पे इकट्ठा हो गए ढेर सारे लोग, तो फैनेटिक हिंदुओं ने क्या किया, दो गाय को मार करके फेंक दिया और हो हल्ला कर दिया कि मुसलमान लोग गाय मार करके फेंके हैं। मुसलमान अगर गाय मारेंगे तो छिप करके मारेंगे, कोई देखे ना। फिर पूरे गांव में हो हल्ला हुआ, फिर ये हुआ कि सारे मुस्लिम इधर ही से जाएंगे, उनके ऊपर आक्रमण कर दो। गन्ना का खेत था, उसमें हथियार रखे गए थे, तलवार है, भाला है, ये है, वो है, कट्टा है, बम है, इधर ही से गुजरेंगे, हमला कर दो। देखिए इंस्पेक्टर को इस चीज़ पता चली तो उसने वार्न किया, जिनका नाम सुबोध सिंह था, कि आप लोग इधर से मत आइएगा, खतरा है। फिर जाकर के जांच किया तो गन्ने के खेत में इतने हथियार रखे थे, पूछो नहीं, किसके लिए रखे गए थे। उसके बाद जब जाकर के जांच कर रहा था, उसको मार दिए। मारने के बाद जो पकड़ा गया वो जेल हुआ, अभी जेल से छूटा तो उसको माला पहनाया जा रहा है, जय जयकार आरती हो रही है। इस तरह से ध्यान दीजिए। अब इस देश में गोडसे जी कहा जाता है, गोडसे नहीं कहा जाता है। हम लोग अलगाववादी नीति नहीं चाहते हैं, हम हिंदू मुस्लिम ईसाई नहीं हैं, हम ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र नहीं हैं, हम ईश्वर के संतान हैं, पहचानिए अपने को। और जब ये पहचानेंगे नहीं तो देश फिर बंट जाएगा, रुक नहीं पाएंगे कोई, लेकिन बंटने नहीं दिया जाएगा क्योंकि क्रियायोग फैल रहा है। आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू, ट्राई टू रिकॉग्नाइज योर सेल्फ, वी आर नॉट बिलोंगिंग टू एनी कास्ट, दिस इज फॉरवर्ड बैकवर्ड शेड्यूल कास्ट, वी डोंट बिलीव इन दिस। ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र, वी डोंट बिलीव। वी आर मुस्लिम हिंदू क्रिश्चियन, वी डोंट बिलीव। वी आर चिल्ड्रेन ऑफ गॉड, दैट्स ऑल, ओनली वन कास्ट, एंड वी हैव इन्फिनिट पोटेंशियल इन साइड। ट्राई टू इंक्रीज योर पोटेंशियल टू ब्रिंग यूनिटी, अदरवाइज दे आर ट्राइंग टू क्रिएट बिग प्रॉब्लम, बट दे विल नॉट बी एबल टू क्रिएट बिग प्रॉब्लम बिकॉज क्रिया इज एक्सपेंडिंग वेरी स्मूथली। And Kriyoga practitioners demonstrated they are very victorious with the weapon of truth and non-violence, not with the brutality. Kriya Yoga phail raha hai, isliye vibhajan nahi hone paayega. Aur Kriya Yoga karne walon ne aspasht roop mein dikha diya ki hum hamesha vijay ko praapt hote hain, lekin talwar ke bal par nahi, maar peet karke nahi, satya aur ahimsa ki shakti se. Is cheez ko yaad rakhiyega. आपके मन में चीज़ आता है कि ये गलत है कि सही है, बैठ के डिस्कस करिए, और अंदर में घृणा है तो जो आप संदेश देंगे उसका असर गलत होगा। पहले घृणा को समाप्त कर दीजिए, फिर तैयार हो जाइए कि हम शस्त्र पूजन का विरोध करते हैं। ट्राई टू गेट रिड ऑफ विद द अवर्जन, इफ आई एम वर्शिपिंग स्वॉर्ड एंड राइफल एंड गन, you have no right to hate me, you have right to give me knowledge, to remove my ignorance. Moment you do not have any hatred aversion towards me, then whatever message you will give to the public, it will be accepted. Therefore, this is very, very important. At present, there is the fake news everywhere, in television, in newspaper, 90% न्यूज आर फेक। इस समय गलत समाचार फैल रहा है हर जगह पर। राष्ट्रपति और देशों को भी, भारत के ही नहीं, वो झूठ बोल रहे हैं।
टेलीविज़न में, समाचार पत्रों में 90% झूठी खबरें आ रही हैं। इस तरीके से आप याद रखिए कि हम लोगों को अपना रोल अदा करना है। हम चुपचाप बैठेंगे नहीं। जब सुबोध सिंह मार दिया गया, जब हथियार देख रहा था गन्ने खेत में, वो एकदम घबरा गया, इतने हथियार कैसे आ गए, तो सिम छिप करके लोग बैठे थे, उसको मार दिए। और मारने वाले को फूल और माला चढ़ाया गया जब जेल से आया। कि भारत देश में ये नहीं होना चाहिए। अब हमें क्या करना है? हमें घृणा रहित समाज की स्थापना करनी है। कैसे करेंगे? सिर से पैर की उंगली तक अपने अंदर होने वाले परिवर्तनों से जब हम घृणा समाप्त कर लेंगे, तभी हमारा व्यक्तित्व बनेगा कि हम घृणा रहित समाज की रचना कर पाएंगे। नाउ वी हैव टू क्रिएट ए सोसाइटी, ए कॉन्ग्रीगेशन, ए फेलोशिप विच इज अवे फ्रॉम ऑल हेट्रेड एंड अवर्जन। हाउ टू डू दैट? वी हैव टू प्रैक्टिस कंसंट्रेशन ऑन हेड टू टोज, ट्राई टू फील इट मोर एंड मोर। वॉट एवर चेंजेस वी रियलाइज विद इन, हैव नो अवर्जन। लव ईच एंड एवरी चेंज एट द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग। वॉट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग? नॉलेज, पावर, पीस, ब्लिस एंड पावर ऑफ नॉन वायलेंस, पावर ऑफ अहिंसा। ईच एंड एवरी चेंज वी फील रिप्रेजेंट्स द सेम थिंग। When you practice it, you will realize now we have no aversion, no hatred with anyone. Then whatever message you will spread, it will bring unity. हमको कोई भी संदेश भेजने के पहले ये सुनिश्चित करिए कि हम घृणा से मुक्त हैं। और घृणा से मुक्त कैसे होंगे? उसके लिए पैर की उंगली से सिर तक अपने स्वरूप में एकाग्रता बढ़ानी पड़ेगी। इसमें एक एक परिवर्तन जो अनुभव होता है, हमको उससे प्रेम करना पड़ेगा। उस परिवर्तन को इस तरह से देखना है कि जो एक कड़ापन, ढीलापन, हल्कापन, भारीपन अनुभव करते हैं, वो है क्या? ये अनंत ज्ञान है। वो अनंत ज्ञान उस तरह से प्रकट हो रहा है। वही अनंत शक्ति भी है, वही परम शांति भी है, वही परम आनंद है, वही अमर तत्व है, वही सब कुछ है। जो अपने अंदर के होने वाले परिवर्तनों से हमें घृणा दूर हो जाएगी, तब अपने अंदर वो शक्ति आएगी कि हम घृणा रहित समाज की स्थापना कर सकेंगे, और जिसकी बहुत आवश्यकता है। आइए हम आपको कुछ मिनट अभ्यास देते हैं। लेट अस प्रैक्टिस फ्यू मिनट्स हाउ टू गेट अवे फ्रॉम ऑल डायमेंशंस ऑफ अवर्जन एंड हेटरेड, how to realize eternal unity with the ultimate element, power, knowledge, peace, bliss, immortality. Ahim abhyas kare ghrana tat se hum mukt ho jaye aur hum prem tat se jud jaye और अनुभव करें कि हम जिस चीज़ से जुड़े हैं, जिसे हम भूल बस कड़ापन, ढीलापन, हल्कापन, भारीपन, सुख और दुख कहते आ रहे हैं, ये सभी प्रकार की अनुभूतियाँ संपूर्ण ज्ञान की उपस्थिति है। और इसी उपस्थिति को संपूर्ण शक्ति भी कहते हैं, परम शांति तत्व भी कहते हैं, परम आनंद तत्व भी कहते हैं। आँख बंद रखते ही सिर से पैर की उंगली तक स्वरूप में एकाग्रता बढ़ाते जाएं। फील हेरिटेटोज मोर एंड मोर, प्रेजेंस ऑफ हेरिटेटोज चेंजेस विद इन हेरिटेटोज वी फील is the most important thing. Whatever we need, we are experiencing the same thing.
हमें जिसकी आवश्यकता है हम उसी की अनुभूति कर रहे हैं। दोनों हथेली को हम सिर के पीछे रखें, प्लेस बोथ पाम ऑन द पोस्टीरियर सरफेस ऑफ हेड, फील हेड टू टोज मोर एंड मोर, सिर से पैर की अंगुली तक स्वरूप में एकाग्रता बढ़ाते जाए। सिर, चेहरा, गला, हाथ, पीठ, सीना, पेट, कमर से पैर की अंगुली तक दोनों पैर, सब में एकाग्रता बढ़ाते जाएं, अनुभव करते जाएं। जितने प्रकार की ये अनुभूतियाँ हो रही हैं ये वही परम तत्व है जो हमें चाहिए। हमें अनंत ज्ञान चाहिए, अनंत शक्ति चाहिए, परम शांति तत्व चाहिए, परम आनंद तत्व और अमरता चाहिए। उसी की अनुभूति हम कर रहे हैं। जिस अनुभूति को हम कहते हैं कि पैर सुन्न हो रहा है, नम हो रहा है, कड़ा हो रहा है, ढीला हो रहा है और तरह तरह के परिवर्तनों की अनुभूति कर रहे हैं, ये सभी प्रकार के परिवर्तन ये बड़े ही महत्वपूर्ण हैं। सब कुछ विद्यमान है इस रूप में जो हमें चाहिए। फील हेड टू टोज मोर एंड मोर, हेड टू टोज, वेरियस चेंजेस विद इन वी फील, नमनेस, टाइटनेस, अदर काइंड ऑफ चेंजेस, हैवीनेस, लाइटनेस, वट एवर वी रियलाइज, एक्सेप्ट ऑल दीज थिंग्स रिप्रेजेंट ऑल थिंग्स वट वी नीड, वट वी नीड वी हैव इट एट नियरेस्ट ऑफ नियर, ऑल काइंड ऑफ पावर, नॉलेज, पीस, ब्लिस, इमॉर्टलिटी एग्जिस्ट इन दिस यूनिक फॉर्म हेडेड टू टोज। नाउ स्प्रेड बोथ आर्म्स इन लैटरल पोजिशन, क्लेंच योर फिस्ट, ओपन पाम अल्टरनेटली, मूव आर्म्स अप एंड डाउन अल्टरनेटली, फोल्ड आर्म्स, ओपन आर्म्स अल्टरनेटली। दोनों पैरों को सामने की तरफ फैलाएं, एक्सटेंड बोथ लेग्स इन फ्रंट, पैर की अंगुलियों को हम आगे पीछे मोड़ें, पैर के पंजों को भी आगे पीछे मोड़ें, टर्न टोज ऑफ द फीट फॉरवर्ड बैकवर्ड, बोथ फीट फॉरवर्ड बैकवर्ड, फील हेड टू टोज मोर एंड मोर, प्रेजेंस ऑफ हेड टू टोज changes within, we realize they represent all in all what we need. पैर की अंगुली से लेकर के सिर तक हम जो कुछ अनुभव कर रहे हैं ये सब कुछ वही है जो हम खोज रहे हैं, अनंत ज्ञान, अनंत शांति, अनंत शक्ति, परम आनंद और अमरता। अब दोनों पैर को एक साथ हम मोड़ें और फैलाएं, दोनों हाथ के मदद से हम दोनों पैरों को एक साथ मोड़ें और फैलाएं, विद द हेल्प ऑफ बोथ आर्म्स ट्राई टू फोल्ड एंड ओपन बोथ लेग्स अल्टरनेटली ड्यूरिंग दिस, वट एवर वी रियलाइज, एक्सेप्ट ऑल प्रेजेंस ऑफ ऑल थिंग्स वी नीड। अब सब ढीला कर दे, नाउ रिलैक्स ऑल पार्ट्स, सिट एंड ओपन आईज, बैठे आंखें खोले। देखिए, हमको विद्यालय में प्रार्थना कराया जाता है कि वो शक्ति हमें दो, दया निधि, कर्तव्य मार्ग पर जुट जाए। इस मतलब भगवान इतना अज्ञानी है कि हमको शक्ति नहीं दिया है, मतलब पैदा होते ही स्कूल कॉलेज में हमें अज्ञानता सिखाया जा रहा है। हे प्रभु इतना ज्ञान दीजिए कि मैं बांटूं, मतलब प्रभु इतना समझदार नहीं है कि हमको ज्ञान मिलना चाहिए। इस तरह की जो प्रार्थनाएं स्कूल कॉलेज में होती हैं
हमको सिखा क्या रहे हैं कि हम कमजोर हैं, हम अज्ञानी हैं। वहीं क्रिया योग विज्ञान क्या सिखाता है कि सिर से पैर की उंगली तक जो अनुभूति कर रहे हैं परम ज्ञान यही है, यही परम शांति तत्व भी है, यही परम आनंद भी है, यही सर्वशक्तिमान तत्व भी है। और इसी में एकाग्रता बढ़ जाएगी तो पूरा इतिहास हम अनुभव करेंगे, भविष्य भी अनुभव करेंगे वर्तमान में रहते हुए। ट्राई टू सी दर बिहेवियर आवर टीचिंग इन स्कूल एंड कॉलेजेस, देयर वी प्रे गॉड गिव मी पावर एंड नॉलेज। इट मीन्स गॉड इज इग्नोरेंट, ही डजंट नो दैट वी नीड पावर एंड नॉलेज। गॉड गिव मी पीस, I don't have peace. It means we are blaming God, that God is ignorant, is unkind. This is the prayer everywhere in the world, in churches, in mosque, in temple, in school and colleges, everywhere. This prayer is reminding us that we are weak, we are ignorant, we are not good. In fact, what Kriya Yoga science explains, our whole existence is presence of infinite power and knowledge, infinite peace and joy, immortality. We have it. Remember, we have it. Then we should pray, God, make us realize that you have become my own existence. You represent all kind of power, knowledge, peace, bliss, immortality. Then head to toe, what we feel is the same. Let us practice this. This practice will remove all kind of aversion and hatred. If you feel we are weak, God give me power, it means I am powerless. If I am weak, I will do lot of violence. God give me knowledge, it means I am ignorant. Then I will do violence. Therefore, try to remember this, it is very important. We have everything what we are searching. Just try to hold it. How to hold it? That is called practicing Kriya Yoga meditation. अच्छी तरह से याद रखिए, स्कूल कॉलेज मंदिर चर्च ये सब चीज़ क्या बना रहे हैं कि हम कमज़ोर हैं, हम अज्ञानी हैं, हम कमज़ोर हैं, अज्ञानी हैं। वहीं पर ये भी कहते हैं परमात्मा हमें बनाया है, परमात्मा ही अज्ञानी हो गया कि हमें गड़बड़ बना दिया। इस पढ़ाई से अशांति होगी, हिंसा बढ़ेगी। जो क्रिया विज्ञान की पढ़ाई है कि सिर से पैर की उंगली तक इसमें जो एक एक अनुभूतियाँ हैं ये वही हैं जो हम खोज रहे हैं। आप इसमें एकाग्र होकर के देखिए, सभी प्रकार के कष्ट दूर हो जाते हैं। कष्ट क्या है कि हम अज्ञानी हैं, पता नहीं हमें क्या करना है, पता नहीं हम क्या थे 100 वर्ष पहले, 1000 वर्ष पहले, ये सब अज्ञानता ही है। इसी को याद रखिएगा। हम लोग शस्त्र पूजा का विरोध करेंगे। दूसरी चीज, हम भिखारी न बने, हम परमात्मा को ब्लेम न करें कि हमें शक्ति और ज्ञान शांति नहीं है। हम क्रिया विज्ञान के सिद्धांत को स्वीकार करें, परमात्मा ही सब रूपों में है। परमात्मा शांति रूप है, ज्ञान रूप है, शक्ति रूप है, आनंद रूप है, अमर है, वही सब रूपों में है। तो सिर से पैर की उंगली तक इस रूप में भी वही है। तो इसकी अनुभूति वो सब कुछ है जो हम खोज रहे हैं। उसी को अनुभव करते जाइए, स्वीकार करते जाइए। ट्राई टू अंडरस्टैंड नाउ, we are not going to participate mentally or physically worship of weapons. We will not do it. Second, we will not accept that we are beggar. We are praying to the God, give me power, knowledge, peace. No. We have to realize that ultimate truth is this. God has become all. What is the nature of God? Omniscient, omnipotent, immortal, eternal peace and bliss. If God has become all, then God has become head to toes also. Then feel it more and more. Whatever you feel it, it is presence of all things what we need.
Let us decide to celebrate it with all devotion. Let us bow down to our aim of life, to experience this truth that God has become all. आइए हम अपने लक्ष्य को हम याद करें कि यह अनुभव करना परब्रह्म ही सब रूपों में विद्यमान है. अपने इस लक्ष्य के प्रति अपनी भक्ति को नमन करें. Let us bow down to our devotion we have to fulfill this aim of life.